Hello everyone, welcome to eLearnum. Myself Sakshi Gautam. In the last video, I discussed some basic points of coronavirus. Now in this video, I will discuss about the life cycle of SARS-CoV-2. Basically, there are three steps to complete the life cycle of SARS-CoV-2. First one is adsorption, second one is penetration, and the last one is assembly and its release. Here is the first point, that is viral adsorption to the host cell. The spike protein of SARS-CoV-2 binds to the human ACE2 receptor that is highly expressed in the cells of various tissue, like cells of the upper respiratory tract, type 2 alveolar cells of the lungs, enterocytes from the ileum and colon, kidney tubule cells, bladder cells and myocardial cells. This is the reason why people infected with SARS-CoV-2 not only experience respiratory problems such as pneumonia leading to acute respiratory distress syndrome, but also experience disorders of the digestive tract, kidneys and heart. Now second point is viral penetration of the host cell. So there are two pathways of penetration. First one is entering by fusion of the viral envelope with the host cell plasma membrane, and the second one is entering the cell by endocytosis. So jo hamara spike protein hota hai, in the presence of host cell protease, it cleaves into two subunits, that is S1 subunit and S2 subunit. S1 subunit is responsible for binding to ACE2 receptor, and the S2 subunit contains a fusion peptide responsible for viral envelope host cell membrane fusion. Deciding factor for choosing the pathway depends on whether or not human protease are present to prime the spike protein. अब ये कैसे डिसाइड होगा कि दो पाथवेज हैं उनमें से कौन सा फॉलो करना है, तो ये इस चीज़ पे डिपेंड करता है कि ह्यूमन प्रोटीज प्रेजेंट है या नहीं है टू क्लीव द स्पाइक प्रोटीन. द प्रेजेंस ऑफ प्रोटीज डिपेंड ऑन द टाइप ऑफ ह्यूमन सेल दैट द वायरस इज एंटरिंग एंड ऑन द पर्टिकुलर कंडीशन एट दैट सेल. अब प्रोटीज अगर प्रेजेंट है तो ये भी डिपेंड करता है कि वो कौन से टाइप के ह्यूमन सेल में प्रेजेंट है जिसमें कि वो वायरस एंटर करेगा, और एट पर्टिकुलर टाइम पर उस टाइम पर उस सेल की कंडीशन कैसी है. सो बहुत सारे ह्यूमन प्रोटीज हैं जो कि स्पाइक प्रोटीन को क्लीव कर सकते हैं, लाइक TMPRSS2, फ्यूरिन, इलास्टेज एंड ट्रिप्सिन. इफ प्रोटीज प्रेजेंट नियर द स्पाइक ACE2 बाइंडिंग, इट क्लीव द स्पाइक प्रोटीन टू एक्सपोज द S2 रीजन. अगर प्रोटीज प्रेजेंट है जहाँ पर स्पाइक प्रोटीन और ACE2 रिसेप्टर की बाइंडिंग हुई है, वो क्या करेगा, स्पाइक प्रोटीन को क्लीव कर देगा. जब वो स्पाइक प्रोटीन को क्लीव करेगा तो जो उसका S2 सबयूनिट है वो एक्सपोज हो जाएगा. नाउ S2 contains fusion peptide which is of more hydrophobic or lipid-like amino acid, and it inserts into the lipid-containing cell membrane to induce viral membrane-cell membrane fusion and subsequent entry of the viral genome into the cell. तो जो हमारा S2 subunit होता है उसका hydrophobic nature होता है, जिसकी वजह से वो क्या करेगा, cell membrane में insert कर जाएगा. जब वो cell membrane में insert करेगा तो वो viral membrane और cell membrane का fusion करवा देगा, जिसकी वजह से ultimately जो हमारा viral genome है वो inside the host cell आ जाएगा. अब सपोज ह्यूमन प्रोटीज प्रेजेंट नहीं है तो जो दूसरा पाथवे है वो होता है हमारा एंडोसाइटोसिस प्रोसेस. सो द कोरोना वायरस बाउंड टू ACE2 रिसेप्टर आउटसाइड द सेल आर इनगल्फ बाय एन इंडेंटेशन इन अ स्मॉल रीजन ऑफ द सेल मेम्ब्रेन विच देन पिंचेस ऑफ टू फॉर्म एन एंडोसाइटिक वेसिकल दैट ब्रिंग्स द आउटसाइड मटेरियल इनटू द सेल. सो अब एंडोसाइटोसिस प्रोसेस में क्या होता है, जहाँ पर हमारा कोरोना वायरस ACE2 रिसेप्टर के साथ बाइंड हुआ है, वहाँ का जो स्मॉल पार्ट होता है, स्मॉल रीजन होता है सेल मेम्ब्रेन का, वो क्या करता है, उसको इनगल्फ कर लेता है इनसाइड द होस्ट सेल इन द फॉर्म ऑफ ए वेसिकल. आफ्टर दिस द एंडोसाइटिक वेसिकल फ्यूजेस विद एन इंट्रासेलुलर मेम्ब्रेन वॉल्ड वेसिकल कॉल्ड एन एंडोसोम. जब वो एंडोसाइटिक वेसिकल जब अंदर आती है तो वो फ्यूज कर जाती है हमारे एंडोसोम के साथ. इन द एंडोसोम देयर आर प्रोटीएजेस प्रेजेंट इंक्लूडिंग वन कॉल्ड कैथेप्सिन एल दैट कैन क्लीव द स्पाइक प्रोटीन एंड एक्सपोज इट फ्यूजन पेप्टाइड रीजन. और हमारे जो एंडोसोम है उसके अंदर कुछ प्रोटीजेस प्रेजेंट होते हैं लाइक कैथेप्सिन एल. जो वो कैथेप्सिन एल होता है वो क्या करता है, क्लीव कर देता है हमारे स्पाइक प्रोटीन को. जब वो क्लीव करेगा स्पाइक प्रोटीन को तो उसका जो फ्यूजन पेप्टाइड रीजन है दैट इज S2 सबयूनिट है वो उसकी एक्सपोज हो जाएगी. देन द फ्यूजन पेप्टाइड देन मीडिएट्स फ्यूजन ऑफ द वायरल मेम्ब्रेन विद द एंडोसोम मेम्ब्रेन एंड देयर बाय इंड्यूसेस सब्सिक्वेंट एंट्री ऑफ द वायरल जीनोम इनटू द सेल. जब फ्यूजन पेप्टाइड एक्सपोज हो जाता है तो वो फ्यूजन करा देता है वायरल मेम्ब्रेन का विद द एंडोसोमल मेम्ब्रेन, और जिसकी वजह से जो वायरल जीनोम है उसकी एंट्री हो जाती है इनसाइड द होस्ट सेल.
अब हम फिगर से समझते हैं। जो हमारा पाथवे 2 है ये हमारा एनवलप फ्यूजन के लिए है, और जो हमारा पाथवे 2 भी है ये हमारा एंडोसाइटोसिस प्रोसेस के लिए। तो हम देखते हैं पहले एनवलप फ्यूजन के केस में क्या होता है। तो ये हमारा कोरोना वायरस है, जो इसका स्पाइक प्रोटीन है वो ACE2 रिसेप्टर के साथ बाइंड हो गया। जब ये ACE2 रिसेप्टर के साथ बाइंड हुआ, अगर वहाँ पे होस्ट सेल के प्रोटीएज प्रेजेंट है लाइक TMPRSS2 और ट्रिप्सिन, वो क्या करेंगे, स्पाइक प्रोटीन को क्लीव कर देंगे। जब वो स्पाइक प्रोटीन को क्लीव करेंगे तो उसका जो फ्यूजन पेप्टाइड है, जो मतलब जो उसकी S2 सब यूनिट है, वो एक्सपोज हो जाएगी। जब वो एक्सपोज हो जाएगी तो वो रिस्पॉन्सिबल किस लिए है, वो काम क्या करती है, वो जो वायरल एनवलप है और जो होस्ट सेल की मेम्ब्रेन है उन दोनों का फ्यूजन करवाती है। जब वो उन दोनों का फ्यूजन कराती है तो हमारा जो वायरल जीनोम है वो इनसाइड द होस्ट सेल रिलीज हो जाता है। तो ये वाला पाथवे फॉलो होता है एनवलप फ्यूजन के केस में, जब हमारे पास प्रोटीएज प्रेजेंट है। अब सपोज प्रोटीएज प्रेजेंट नहीं है तो जो दूसरा पाथवे फॉलो होता है वो होता है हमारा एंडोसाइटोसिस प्रोसेस। अब इसमें क्या होता है, ये हमारा कोरोना वायरस है, ये स्पाइक प्रोटीन ACE2 रिसेप्टर के साथ बाइंड हुआ। जब ये यहाँ पे बाइंड होगा ये इतने पार्ट को एक इनगल्फ कर लेगा कोरोना वायरस को इन द फॉर्म ऑफ वेसिकल। जब ये वेसिकल अंदर आएगी तो ये एंडोसोम के साथ फ्यूज करेगी। जब ये एंडोसोम के साथ फ्यूज करेगी तो एंडोसोम में कुछ प्रोटीएजेस प्रेजेंट होते हैं लाइक कैथेप्सिन एल। जो कैथेप्सिन एल है वो क्लीव कर देगा हमारे एस प्रोटीन को। जब वो एस प्रोटीन को क्लीव करेगा तो हमारी जो फ्यूजन पेप्टाइड है वो एक्सपोज हो जाएगी। जब वो एक्सपोज हो जाएगी तो वो क्या करेगी, फ्यूजन करवा देगी वायरल एनवलप का और एंडोसोम मेम्ब्रेन का। जब इन दोनों का फ्यूजन होगा तो जो हमारा वायरल जीनोम है वो रिलीज हो जाएगा इनसाइड द होस्ट सेल। ये है हमारा वायरल जीनोम जो कि प्रेजेंट है अब इनसाइड द होस्ट सेल। तो यह है इसका 5' एंड और यह है ORF1A और ORF1B। ORF1A और ORF1B दोनों मिलकर कोड करते हैं हमारे नॉन स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स के लिए, और ये वाला पार्ट हमारा कोड करता है सिस्टी और स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स के लिए, और यह है इसका 3' एंड। द कोरोना वायरस RNA जीनोम हैज 5' मेथाइलेटेड कैप एंड 3' पॉली ए टेल विच अलाउज इट टू एक्ट लाइक अ मैसेंजर RNA एंड बी डायरेक्टली ट्रांसलेटेड बाय द होस्ट सेल राइबोसोम। जो कोरोना वायरस RNA जीनोम है वो होता है हमारा पॉजिटिव सेंस सिंगल स्टैंडर्ड RNA जीनोम, और इसमें होती है हमारी 5' मेथाइलेटेड कैप और 3' पॉली ए टेल, और इसका ड्यूअल फंक्शन होता है। ये तो एक जीनोम की तरह भी एक्ट करता है और दूसरा ये mRNA की तरह भी एक्ट करता है। और अब ये mRNA की तरह एक्ट करता है तो इसका जो है ट्रांसलेशन का प्रोसेस होता है जो कि करते हैं हमारे होस्ट सेल के राइबोसोम्स। द होस्ट राइबोसोम ट्रांसलेट द इनिशियल ओवरलैपिंग ओपन रीडिंग फ्रेम ORF1A एंड ORF1B ऑफ द वायरस जीनोम इनटू टू लार्ज ओवरलैपिंग पॉलीप्रोटीन्स PPA1A एंड PPA1B। तो हमारा जो ट्रांसलेशन का प्रोसेस है वो यहाँ से स्टार्ट होता है और हमें मिलता है ORF1A से पॉलीप्रोटीन 1A, और एक हमें पॉलीप्रोटीन मिलता है जो इन दोनों का फ्यूजन होता है जिसे हम बोलते हैं पॉलीप्रोटीन 1AB। द लार्जर पॉलीप्रोटीन PPA1AB इज अ रिजल्ट ऑफ -1 राइबोसोमल फ्रेम शिफ्ट कॉज्ड बाय अ स्लिपरी सीक्वेंस UUU AAA C एट द एंड ऑफ ओपन रीडिंग फ्रेम ORF1A। द राइबोसोमल फ्रेम शिफ्ट अलाउज फॉर द कंटिन्यूस ट्रांसलेशन ऑफ ORF1A फॉलोड बाय ORF1B। तो हमारा जो लार्जर पॉलीप्रोटीन है वो हमारा यहाँ से हमारा ट्रांसलेशन का प्रोसेस स्टार्ट होता है और ORF1 के एंड में यहाँ पे एक स्लिपरी सीक्वेंस प्रेजेंट होता है जिसकी वजह से -1 राइबोसोम फ्रेम शिफ्ट होता है। मतलब एक बेस पेयर वो बैक में शिफ्ट होता है जिसकी वजह से जो पूरा एंटायर फ्रेम है वो चेंज हो जाता है और वो कंटिन्यू ट्रांसलेट करता रहता है, जिसकी वजह से हमें पॉलीप्रोटीन 1AB जो कि इन दोनों का फ्यूजन प्रोटीन है वो एक हमें मिलता है। द पॉलीप्रोटीन have their own proteases PL Pro and 3CL Pro which cleaves the polyprotein at different specific site. जो हमारे polyproteins हैं उनको cleave करने के लिए हमारे पास कुछ proteases होते हैं like PL Pro and 3CL Pro जो इस polyprotein को cleave करते हैं। The cleavage of polyprotein PPA1AB yield 16 non-structural proteins NSP1 to NSP16. Product proteins include various replication proteins such as RNA-dependent RNA polymerase, RNA helicase and exoriboid nucleus and many more proteins. तो जब इस polyprotein 1AB का cleavage होता है तो यहाँ से हमें 16 non-structural proteins मिलते हैं जिसमें हमारे होते हैं RDRP, helicase, exoriboid nucleus and many more proteins. अब हम यहाँ पे फिगर से देखते हैं, ये हमारा RNA जीनोम है, इसका ट्रांसलेशन हुआ और इससे हमें दो पॉलीप्रोटीन्स मिले PPA1A एंड PPA1B, और या फिर यहाँ पर प्रोटीलिसिस का प्रोसेस होता है जिसकी वजह से हमें रेप्लिकेस ट्रांसक्रिप्टेस प्रोटीन्स मिलते हैं। ये जब प्रोटीलिसिस का प्रोसेस होता है हमें बहुत सारे प्रोटीन्स मिलते हैं, इसमें से हमारा एक होता है RDRP
RNA डिपेंडेंट RNA पॉलीमरेज कॉम्प्लेक्स को हम रेप्लिकेज ट्रांसक्रिप्टेज कॉम्प्लेक्स भी बोलते हैं। अब एक वायरस को अपनी कॉपी बनाने के लिए दो मेन चीज चाहिए होती है, एक चाहिए होता है उसको अपना जीनोम और एक चाहिए होता है उसके स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स जो उसका कैप्सिड फॉर्म करेंगे और जिससे कि वो अपनी मल्टीपल कॉपीज बनाएगा। तो हम देखते हैं उस मल्टीपल कॉपीज बनाने के लिए यहाँ पे दो प्रोसेस होते हैं, एक होता है हमारा रेप्लिकेशन का प्रोसेस और एक होता है हमारा ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस। हम इसका डिटेल देखते हैं यहाँ पे। ये है हमारा आरएनए जीनोम 5' to 3'। ये है हमारा पॉजिटिव सेंस आरएनए जीनोम। अब पहले हम देखते हैं कि इसमें रेप्लिकेशन का प्रोसेस कैसे होता है। तो हमारा पॉजिटिव सेंस आरएनए जीनोम कन्वर्ट होता है नेगेटिव एंटीसेंस आरएनए में, बट हमें चाहिए जो हमारा नेगेटिव एंटीसेंस आरएनए है वो हमारा है कॉम्प्लीमेंट्री ऑफ पॉजिटिव सेंस आरएनए जीनोम। बट हमें एज ए जीनोम हमें चाहिए पॉजिटिव सेंस आरएनए जीनोम। तो फिर क्या होता है, ये जो नेगेटिव एंटीसेंस आरएनए बना ये फिर से कन्वर्ट हो जाता है हमारे पॉजिटिव सेंस आरएनए में। इससे हमारे मल्टीपल कॉपीज मिल जाती हैं जीनोम की। अब जीनोम की कॉपीज तो मिल गई, बट अब हमें चाहिए स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स। अब वो कैसे बनते हैं, अब वो हम देखते हैं। तो स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स की फॉर्मेशन के लिए यहाँ पे एक प्रोसेस होता है जिसे हम बोलते हैं डिसकॉन्टिन्यूस ट्रांसक्रिप्शन। तो जो हमारा जीनोम है उसमें हमारे कुछ TRS प्रेजेंट होते हैं। TRS होते हैं ट्रांसक्रिप्टिव रेगुलेटरी सिक्वेंसेस। तो हमारा TRS एक 5' एंड पे प्रेजेंट होता है और मल्टीपल TRS हमारे प्रेजेंट होते हैं 3' के एंड पे। जो हमारा RDRP होता है वो हमेशा 3' एंड पे बाइंड करता है। जब वो यहाँ 3' एंड पे बाइंड करेगा तो यहाँ से ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस स्टार्ट होगा, यहाँ तक जाएगा, उसके बाद वो डायरेक्टली जंप कर देगा और इस लास्ट पार्ट को ऐड कर देगा। क्योंकि ये यहाँ पे इतने यहाँ से लेके यहाँ तक का पार्ट ये स्किप करता है, इसलिए हम बोलते हैं इसे डिसकॉन्टिन्यूस ट्रांसक्रिप्शन। और इससे हमें मिलेगा ये ग्रीन वाला सीक्वेंस। फिर नेक्स्ट के लिए क्या होगा, यहाँ से ये ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस स्टार्ट होगा, यहाँ तक जाएगा, फिर उसके बाद यहाँ से डायरेक्टली जंप करेगा यहाँ पर और फिर ये लास्ट वाला पार्ट ऐड हो जाएगा। सिमिलरली सारे TRSs की पोजीशंस पे ऐसे ऐसे जाएगा और बहुत सारे हमें सब जीनोमिक नेगेटिव एंटीसेंस RNA मिलेंगे। अब हमें चाहिए प्रोटीन्स। तो प्रोटीन्स के लिए जो जितने भी हमारे ये ग्रीन वाले सब जीनोमिक नेगेटिव एंटीसेंस RNA हैं, ये हमारे कन्वर्ट हो जाएंगे सब जीनोमिक पॉजिटिव सेंस mRNA में। और जब ये पॉजिटिव सेंस mRNA में कन्वर्ट हो जाएंगे तो ये इनका ट्रांसलेशन होगा और इससे हमें वायरल प्रोटीन्स मिलेंगे जो कि इसकी स्ट्रक्चर फॉर्मेशन में हेल्प करेंगे और रेप्लिकेशन के प्रोसेस से हमारे पास जीनोम है और इससे कि ये अपनी मल्टीपल कॉपीज फॉर्म करेगा। नाउ द लास्ट पॉइंट इज असेंबली एंड रिलीज। सब जीनोमिक RNA प्रोड्यूस थ्रू द ट्रांसक्रिप्शन आर ट्रांसलेटेड इनटू स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स, स्पाइक प्रोटीन, एनवलप प्रोटीन, मेम्ब्रेन प्रोटीन एंड न्यूक्लियोकैप्सिड प्रोटीन विच फॉर्म अ वायरल पार्टिकल। अब जो हमारे पीछे सब जीनोमिक RNA बने उन ट्रांसक्रिप्शन के प्रोसेस से उनका ट्रांसलेशन होगा। जब ट्रांसलेशन होगा तो हमारे जो स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स हैं मेन 4 प्रोटीन्स, स्पाइक प्रोटीन, एनवलप प्रोटीन, मेम्ब्रेन प्रोटीन, न्यूक्लियोकैप्सिड प्रोटीन, ये फॉर्म होंगे। जब ये फॉर्म होंगे SE and M प्रोटीन्स एंटर इन टू द एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम फॉर ट्रांसलेशन, वेयर एस N प्रोटीन आर ट्रांसलेटेड बाय साइटोप्लाज्मिक राइबोसोम्स। जो हमारे SE और M प्रोटीन होते हैं वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में चले जाते हैं ट्रांसलेशन के लिए, लेकिन जो हमारा N प्रोटीन होता है उनका ट्रांसलेशन साइटोप्लाज्मिक राइबोसोम से होता है। और जो हमारा N प्रोटीन होता है ये फिर हमारा जो पॉजिटिव स्ट्रैंड जीनोम है उसके साथ कंबाइन होता है और ये हमारा बनाता है न्यूक्लियोप्रोटीन कॉम्प्लेक्स। देन दे मर्ज इनटू द कंप्लीट वायरस पार्टिकल इन द ER गोल्जी अपरेटस ERGIC एंड आर एक्सक्रीटेड टू एक्स्ट्रा सेलुलर रीजन थ्रू द गोल्जी अपरेटस एंड द वेसिकल। फिर ये जो हमारा वायरस पार्टिकल यहाँ पे फॉर्म होगा गोल्जी में, उसके बाद ये बाहर सिक्रीट हो जाएंगे एक्सोसाइटोसिस के प्रोसेस से इनटू द एक्स्ट्रा सेलुलर रीजन टू इन्फेक्ट द अदर सेल। दिस इज हाउ द वायरस पार्टिकल इंक्रीजेज इट्स कॉपी नंबर एंड एक्सोसाइटोस आउटसाइड द सेल टू इन्फेक्ट अदर सेल्स। अब हम समराइज करेंगे इस पूरे प्रोसेस को एक ही स्लाइड में। यह है कोरोना वायरस, यह है इसका रिसेप्टर, ये इससे बाइंड होगा। जब ये बाइंड होगा तो ये इनसाइड द होस्ट सेल पेनिट्रेट हो जाएगा। जब इसका पेनिट्रेशन होगा तो ये अपना आरएनए जीनोम को रिलीज कर देगा। जब ये अपने आरएनए जीनोम को रिलीज करेगा तो यहाँ पर ट्रांसलेशन का प्रोसेस होगा। जब यहाँ पर ट्रांसलेशन का प्रोसेस होगा तो उससे हमें दो पॉलीप्रोटीन्स मिलते हैं इसे बोलते हैं हम PPA1A और PPA1AB। फिर यहाँ पर PPA1B का प्रोटीओलाइसिस के प्रोसेस के थ्रू हमें बहुत सारे प्रोटीन्स मिलेंगे
16 non-structural proteins हमें मिलते हैं, उसमें से एक होता है हमारा RNA dependent RNA polymerase जिसे हम बोलते हैं RDRP। ये हेल्प करेगा हमें रेप्लिकेशन के प्रोसेस में और ट्रांसक्रिप्शन के प्रोसेस में। हम देखते हैं वो रेप्लिकेशन के प्रोसेस में पहले कैसे हेल्प करता है। ये है हमारा RNA जीनोम जो कि होता है पॉजिटिव सेंस, तो RDRP की हेल्प से ये कन्वर्ट हो जाएगा नेगेटिव सेंस में। फिर जो ये नेगेटिव सेंस वाला RNA है ये कन्वर्ट हो जाएगा हमारा फिर से पॉजिटिव सेंस। तो इस तरीके से वो अपने मल्टीपल कॉपीज फॉर्म कर लेगा अपने जीनोम की। अब हमें RNA तो जीनोम तो मिल गया, बट अब हमें स्ट्रक्चरल प्रोटीन चाहिए उसका स्ट्रक्चर को फॉर्म करने के लिए। उसके लिए एक प्रोसेस होता है जिसे हम बोलते हैं डिसकॉन्टीन्यूअस ट्रांसक्रिप्शन। डिसकॉन्टीन्यूअस ट्रांसक्रिप्शन के प्रोसेस से हमें चार प्रोटीन्स मिलते हैं, वो होते हैं न्यूक्लियोकैप्सिड प्रोटीन, स्पाइक प्रोटीन, मेम्ब्रेन प्रोटीन और एनवलप प्रोटीन। तो स्पाइक प्रोटीन, मेम्ब्रेन प्रोटीन, एनवलप प्रोटीन, इनका ट्रांसलेशन होता है हमारा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलर में, और जबकि जो हमारा न्यूक्लियोकैप्सिड प्रोटीन है इसका ट्रांसलेशन होता है साइटोप्लाज्मिक राइबोसोम्स के थ्रू इन द साइटोप्लाज्म। अब जब इसका न्यूक्लियोकैप्सिड प्रोटीन का फॉर्मेशन हो गया तो ये बाइंड करता है जाके हमारे वायरल जीनोम से और बनाता है न्यूक्लियोकैप्सिड कॉम्प्लेक्स। फिर ये स्पाइक प्रोटीन, मेम्ब्रेन प्रोटीन, ई प्रोटीन और एन प्रोटीन ये सारे मिलकर एक वेसिकल फॉर्म करते हैं गोल्जी के अंदर, और उस जिससे कि इसके मैच्योर वीरियन की फॉर्मेशन होती है। जब ये मैच्योर वीरियन की फॉर्मेशन हो जाती है उसके बाद इसमें एक्सोसाइटोसिस का प्रोसेस होता है, और ये जो वायरस पार्टिकल न्यू फॉर्म हुआ है ये रिलीज हो जाता है आउटसाइड द होस्ट सेल। दिस इज हाउ SARS-CoV-2 इन्फेक्ट्स द होस्ट सेल एंड रिलीजेस आउटसाइड द होस्ट सेल टू इन्फेक्ट अदर सेल्स। दीज आर द रेफरेंसेज फॉर द पेपर फ्रॉम विच आई हैव टेकन इन्फॉर्मेशन फॉर दिस वीडियो। थैंक यू। मैं हूँ एंजाइम तो आप है सबस्ट्रेट, मैं हूँ एंजाइम तो आप है सबस्ट्रेट। CSIR को पाने में अब ना होगा लेट, एक्टिवेशन एनर्जी कम करके कर दूंगा मैं एक्टिवेट, प्रोडक्ट बनके आप सपने लेना लपेट। मैं पढ़ाऊंगा सारे यूनिट स्मार्टली और इफिशियंटली जिससे आप क्रैक कर पाएंगे CSIR 2021 को क्विकली एंड कॉन्फिडेंटली। मेरे कोर्सेज शुरू हो रहे हैं अनअकैडमी प्लस से 7 दिसंबर में, और पाइए हर महीने 2 नए कोर्सेज सिर्फ और सिर्फ अनअकैडमी प्लस पे। जुड़िए हमारे साथ अनअकैडमी प्लस पे और पाइए अनलिमिटेड लाइव क्लासेस, ऑर्गेनाइज्ड नोट्स, रिकॉर्डिंग्स, डाउट सेशंस, स्मार्ट कोड्स एंड एनालॉजीज का पावर बूस्टर सिर्फ और सिर्फ एक सब्सक्रिप्शन में। तो अनअकैडमी प्लस सब्सक्राइब करना ना भूले, इंस्टॉल करिए लर्निंग ऐप एंड जुड़ जाइए मेरे साथ, और मेरे प्रोफाइल पे जाके सारी इन्फॉर्मेशन को देख लीजिए। यूज करिए रेफरल कोड विरेन और विरेन लाइव टू गेट द 10% डिस्काउंट। चलिए मिलके करते हैं आपके सपने को पूरा सिर्फ और सिर्फ 6 महीने में। जुड़िए हमारे साथ अनअकैडमी प्लस पे, लेट्स क्रैक इट।